फ्रेंड्स, आज मैं बताने जा रहा हूँ घुटने में जो ये आवाज़ आना स्टार्ट हो जाता है, इसके लिए आप कैसे प्रिकॉशंस लेंगे और क्या ट्रीटमेंट लेंगे ताकि आप इस घुटने की जो आवाज़ को हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हैं। मोस्टली देखा जाता है ओल्ड एज में उठने बैठने पे, चलने पे, सीढ़ियाँ चढ़ने उतरने पे, नीचे उठने बैठने पे घुटने में एक चट चट पट पट की आवाज़ आती है। ये आवाज़ के बारे में मैं बताने जा रहा हूँ। बहुत लोग डर भी जाते हैं और डरना भी ज़रूरी है। एक तरह से देखा जाए तो ये आवाज़ आप आर्थराइटिस की कुछ सिम्टम्स को बताता है। घुटना घिसने लगता है, इसके वजह से इस तरह की आवाज़ें घुटने में आती है। तो इसके लिए जब भी आप इस तरह का आवाज़ आती है तो आप प्राइमरी किसी ऑर्थोपेडिक डॉक्टर से आप कंसल्ट कर सकते हैं। डॉक्टर आपकी नी जॉइंट की एक्सरे कराएंगे और एक्सरे के बाद आप पता कर सकते हैं आपकी घुटने की स्टेजेस क्या है। स्टेज 1 आर्थराइटिस है, स्टेज 2 है, स्टेज 3 या स्टेज 4 आर्थराइटिस है या अर्ली स्टेज में आर्थराइटिस है। एक बार आपको इस चीज़ को अगर पता आप कर लेते हैं तो इस चीज़ को जो साउंड आती है आपकी घुटने से चट चट पट पट की, इसको आप हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हैं। अगर अर्ली स्टेज में स्टेज 1 स्टेज 2 में अगर आपको इस तरह की आवाज़ आती है तो आप फिजियोथेरेपिस्ट से मिलके आप घुटने की मजबूती वाली कुछ एक्सरसाइजेज भी सीख सकते हैं। नी स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेज आप सीख सकते हैं और रेगुलर एक्सरसाइज करके इस तरह की आवाज़ को आप हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म कर सकते हैं।